अभी मैंने फ्लिपकार्ट से एक डाटा केबल चुरा के लेके आया। अब इसको ओपनिंग करेंगे, देखता हूँ कैसा डाटा केबल का क्वालिटी है, कैसा आया है। इसका प्राइस कितना था मैं भूल गया, 1 मिनट। इसका प्राइस है 150। इसका मैं ऑफर में लिया इसलिए, नहीं तो इसका प्राइस 200 रुपये ऐसा कुछ है, ठीक है। अभी काटने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है, क्योंकि अगले साल लॉकडाउन था तो पूरा सब खा लिया, कोई चुरा के ले गया, कोई खा लिया। देखता अभी इसका निकल के बाहर आया, क्या बाहर आया देखना पड़ेगा। इसका वो है दलील, जमीन कागजात, हाँ फ्लिपकार्ट का, हमारा नहीं। इसका वो स्कैन बार कोड आया ना, वो स्कैन करके जो निकलता है, कितना शादी किया आप साल भर में, वही। भैया को काटने के लिए कुछ भी नहीं, जल्दी जल्दी। हाँ अच्छी है, चलो देखता हूँ। पैकिंग तो बहुत अच्छा है, कभी भी फ्लिपकार्ट का माल अच्छा पैकिंग आता है। अब ये क्या दिया, इंस्टाग्राम फेसबुक फेसबुक में क्या दिया, मेरे को समझ में नहीं आ रहा कुछ भी। ये छोड़ो कोई बात नहीं, हमको जिससे मतलब है वही देखना है। इसको ऐसा भाई बहुत अच्छा पैकिंग है। खुल जा सिम सिम, खुल गया पटाख। क्या निकल के आया देखो, ओ भाई क्या लुक देखो, कितना अच्छा लुक देखो, सच में अच्छा डाटा कबूल। देखना पड़ेगा, खोलना पड़ेगा। कहाँ से खुलता है भाई, खुल जा रही। देखो खुल गया है, बहुत बड़ा है। मैं चेक करके देख लिया, पूरा चार्ज मार्ज हो रहा है, ठीक है। अच्छा है डाटा केबल। और इसमें कार्ड दिया है उधर कंपनी से, इधर से देखने बाद में देखता हूँ क्या क्या कार्ड है। कार्ड के साथ हमारा रविंद्र जादेजा भैया आ गया है, देखो। क्योंकि फोटो जब लगा है तो अच्छा क्वालिटी का तो होगा ही, समझ में आ रहा है नहीं, लेकिन ये कार्ड है, वारंटी कार्ड है, ठीक है। ऐसा कंपनी में आता है, स्टार दिया हुआ। हम इसमें भी टोल फ्री नंबर में कॉल करेंगे, देखेंगे क्या क्या बात है, ठीक है। लाइक और उसको क्या बोलते हैं वो सब कर देना, ठीक है। मैं भूल गया, मैं थोड़ा गजनी जैसा हूँ, ठीक है, कभी कभी भूल जाता हूँ। लाइक सब्सक्राइब महाकाल दबा के ठोकना भूलना नहीं, ठीक है।